हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो भाई आज हम बात करेंगे रजब भट्ट के व्लॉग्स। देखते हैं यार। तो भाई देखते हैं रजब को। जब मैंने सर्च किया था, मैं शुरू में आपको बताता हूँ, रजब इधर जब हम सर्च पे करते हैं रजब, और रजब के सामने रजब फैमिली व्लॉग, रजब भट्ट 555, रजब भट्ट न्यू कार, रजब रजब एंड अनस अली फाइट। तो ये काफ़ी भाई लंबी लाइन आ जाती है। लगता है इस ये काफ़ी टॉपिक ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं, क्योंकि जब आप यहाँ पे सर्च करते हो तो उससे रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक नीचे आना शुरू हो जाते हैं। तो समझो भाई ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं। रजब भट्ट, रजब फैमिली व्लॉग, रजब, ये बहुत ज़्यादा फैन। रजब भट्ट पे हम सर्च करते हैं तो रजब भट्ट का अभी जो आया था यहाँ पे, ये ये लगता है कभी अपलोड किया 4 घंटे पहले। तो भाई इसको ओपन करते हैं। रजब न्यू जहाज ले लिया, भाई रजब ने न्यू जहाज ले लिया। नाउ इन द जवाब। अपने पापा से खत्म हो गए, ठीक की पैसे नहीं है, अगला दादा ले है वेट हुआ। लो भाई, ये बंदा भी यार बड़ा फनी है, फनी करेक्टर है यार ये बंदा भी, और बड़ा ज्यादा इंटरेस्टिंग। इसकी वजह से काफी ज्यादा मजा आ जाता है व्लॉग देखने में भी। ये बंदा काफी इंटरेस्टिंग करेक्टर है इसका यार। ये व्लॉग लगता है रजब भट्ट ने एक नई गाड़ी लिया, खत्म हो गए प्लीज। पैसे खत्म किधर से हो गए रजब भट्ट? आपके पास पैसे खत्म हो गए हैं, ऐसा कैसे हो सकता है भाई कि पैसे नहीं है? अगला दादा ले हुआ। लो जी, लो जी, ये एक फनी यार, ये बंदा हर टाइम कोई ना कोई फनी मोड में ही रहता है यार ये बंदा। और बहुत ज़्यादा यार। सबसे पहले तो भाई इस चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ। अगर आप व्लॉग देखना चाहते हो, इस तरह के कुछ मेरे रिएक्शन देखना चाहते हो, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो यार, ताकि मैं अपना फेस रिवील करूँ और सामने आऊँ।